Acha Mehdi, this is perfect for like a walima. Exactly. Typical walima. A typical walima outfit. But if you personally ask me, then I suggest a lot of people for first day. With the same beige color. With the same beige color. Girls say okay. Because yeah, look, I'll tell you one thing. You guys, as far as I feel, education has increased, exposure has increased. So you have so much sense that you are not limited to some colors. There are some colors that are banned in our society. Let's leave them aside. Black. Black. Yes, some black color. I love black color. I know a designer who has made a black bridal. Even I have made a black bridal. How did it look? It looked good. Yes, in 2004 when I launched my label, my finale piece was the black bridal. It was a black velvet. Silver glass on the work? It was all copper. Okay. Black and copper. Black and copper. It was a statement. But I will say that वो मेरी एक डिजाइनर की एक अंदर की जो सेटिस्फेक्शन थी ना मैंने उसके लिए वो बनाया था अगर कोई आया भी है तो मैंने उनको यही बताया दिस इज माय क्रिएशन सो अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज डोंट से एनीथिंग आप को दूसरे कलर के अंदर मिल सकता है जो कि एक प्रॉपर बात होती है करने की तो इसी तरह आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल कलर और हमारे पाकिस्तान में जो यूजुअली कॉम्प्लेक्शंस हैं उनके ऊपर ये कलर बहुत खूबसूरत लगता है और इसके साथ मेहंदी ट्रेडिशनल ज्वेलरी भी जाएगी और मॉडर्न और कुंदन कुंदन लुक्स डायमंड्स भी जाएंगे डायमंड्स भी बहुत और कुंदन पोल की भी जाएगी एग्जैक्टली एग्जैक्टली सो दैट इज व्हाई एंड अगेन आप देख सकते हो कि इट्स नॉट अ शर्ट इट्स अ पैनल Crop type. Exactly. Panel pishwas type. A little modern. But in this workmanship is different because there is a little tinge of bling. But that is also done through my own way, through my embellishment. So that you know it's not only crystal. Absolutely. It's very beautiful. Thank you. This is for all the brides to be who are going to be shadiyan hone lagi hain because aapko pata hai na shaadi mein ladki kitni wo panic hui hoti hai aur usko ye hota hai ki bas main stunning lagun mujh pe attention aur honi bhi chahiye haan bilkul to maine aksar designers ko ye kehte hue suna hai ki agar lambi kameez hai aur saath sharara hai dulhan ka to kameez ke border pe bhi kaam phir niche sharare ke border pe bhi kaam to wo kuch I don't know, कुछ उसमें error है कि it shouldn't be like that. Is that true or is it just a myth? No, I think it's वो जिन designers ने भी आपको कहा है आप I don't know कि वो उन्होंने education भी ली हुई है कि नहीं because आजकल कोई पता नहीं लगता है कि किसने ली हुई है किसने नहीं लेकिन I'm not against them क्योंकि जो creative लोग होते हैं कई दफा उनको education की ज़रूरत नहीं भी होती है सिर्फ education कई दफा आपके skills को polish करने के लिए ज़रूरी होती है तो जहाँ तक longer shirts and borders हैं आप उसमें ये है कि I hate to say this लेकिन अगर आपकी longer shirt है उसका border और आपने नीचे plain शरारा देकर उसे दे दिया हुआ है तो एक वो जो bride का impact होता है क्योंकि एक कुछ ख़वातीन होती हैं जो brides के अलावा भी बैठी भी होती हैं उनसे ज़्यादा heavier लग रही होती हैं हाँ तो एक वो bride has to look special She has to look gorgeous, but now you have to see how much of her length shirt is. No, you can do this too. You can send cards and send it on cards. Don't wear heavy clothes. No, whenever they wear. You think that whenever you have a card that you have written हद दे दब राइट से ज़्यादा प्यार नहीं हो क्या ना खबरदार जो तू ने ज़्यादा चमकीले भड़कीले कपड़े हाँ खबरदार ना खबरदार जो तू लाल लिपस्टिक लगा के अच्छा मेहंदी मेकअप के बारे में भी बात हो रही है तो आप अपनी ब्राइड्स को ये भी सजेस्ट करते हैं कि यार तुम इस मेरे आउटफिट के साथ इस ब्राइड के साथ ये लुक जरूर करना आई डेफिनेटली टेल देम कि क्योंकि कई लोगों की आंखें स्पेशली बिकॉज आई जो है आई कलर That matters a lot. उसके साथ साथ eye के साथ ही lip color जो कि usually लोग लड़कियों को बहुत they love to wear red lipstick. लेकिन बहुत अच्छी लगती है आपको सामने से देखने में भी बहुत अच्छी लगती है लेकिन कई दफा pictures में बहुत बुरी भी लगती है. I'm sure कि आपने भी notice किया होगा. तो कुछ complexions होते हैं जिनको मैं prefer करता हूँ कि वो red के बजाय अपनी आंखें dark कर लें लेकिन जो lips हैं उसको slightly mild रखें। I'm sure कि वो ज़रूर मेरे बारे में कोई बात कर रही है। उनकी हंसी मुझे अनुशे की हंसी मुझे बताती कि ज़रूर पीछे नहीं अनुशे की आंखों में गामा हो रहा है ना। अनुशे की आंखों की reflection में हाँ भाई नहीं वो अपने लिए इस वक्त दिमाग में सवाल जो है वो fix करिए। I know her too well कि makeup की बात हो रही हाँ डार्क आंखें इतने के तभी आपका स्लाइटली फिर आप लिप कलर को नॉर्मल रखती हैं हाँ करते हैं कोशिश तो यही होती है अच्छा मेहंदी जाते जाते आप ब्राइड्स को एक तो जल्दी से बता दें कि आपका कलर पैलेट ब्राइडल के हवाले से क्या है इस
सीजन क्योंकि अभी मुहर्रम के बाद फौरन शादियां स्टार्ट हो जाएंगी, फिर जब तक खैर अब तो सारा साल ही चलती है ना, सारा साल ही चलती है। वैसे भी हम लोग फिलहाल तो मई तक बुक है जी, मई तक तो वी आर बुक फॉर द ब्राइडल्स एंड ऑल। लेकिन अब जो विंटर का काले पैलेट है वो इट वाज ऑल अबाउट प्लम, देयर वाज लाइक अ लॉट, आई हैव यूज्ड अ लॉट ऑफ प्लम, अ लॉट ऑफ आइवरी। जो रेड है उसको भी मैं थोड़ा मरून की तरफ यूज़ किया है और उसके साथ एमरल्ड ग्रीन एंड सैफ्रॉन ऐड किया है इस जो विंटर्स था। अब समर्स जो है अगेन इट्स ऑल अबाउट पिंक, इट्स ऑल अबाउट टील कलर, टील आ रहा है, पिंक है एंड आई एम फोकसिंग अ लॉट ऑन गोल्ड अगेन। हाँ, सो दीज आर द कलर्स क्योंकि समर्स में वैसे भी पेस्टल्स अच्छे लगते हैं लेकिन फर्स्ट डे के लिए अगेन जो रेड है वो समर्स में इट्स गोइंग टू बी अ लिटिल ब्राइटर है। अच्छा, हाँ, तो यानी कि आप सजेस्ट कर रहे हैं ब्रेड, अ ब्राइट रेड फॉर द समर, एग्जैक्टली बारात कलर है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। और बंदों के लिए क्या शेरवानियां किस कलर की? यार वो भी तो बेचारे दूल्हे बनेंगे ना, क्या हो गया तुमको? रेड रेड। मैंने कहा मेरी बेचारी प्यारी मॉडल्स थक जाएंगी। आई नो एंड आई हैव टू थैंक ऑल माय मॉडल्स जो यहां पर हैं, दे आर द न्यू फेसेस जिनको अब आगे आना है एंड डेफिनेटली दे आर द नेक्स्ट सुपर मॉडल्स। आप सबको देखें एंड दे डिड अ वेरी नाइस जॉब, वेरी नाइस जॉब, वेरी नाइस। बल्कि तालियां। हाँ, शेरवानियों का ये है कि जी अगेन जो विंटर्स में है इस दफा नेवी ब्लूज, एमरल्ड ग्रीन्स एंड डीपर रस्ट, ये तीन कलर है जो मैंने बहुत फोकस की है जिसके ऊपर। नेवी ब्लू डीप एमरल्ड ग्रीन है, रस्ट वो मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा है, बहुत अमेजिंग लगते हैं शेरवानी के लिए। मुझे आदमियों के लिए बारात के लिए जो शेरवानी है उस पे आइवरी बहुत पसंद है या गोल्ड या आइवरी, बट गिवन दैट इट्स डन इन अ क्लासी मैनर, यानी कि उछरे वाली लुक आए। क्या मतलब है? अच्छा मेहदी, जाते जाते अ मैसेज दैट यू वुड वांट टू गिव कुछ फैशन विक्टिम्स के लिए, वैसे जनरली कुछ आप एक क्लोजिंग एंड नोट करना चाहते? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो जो यंग अपकमिंग डिजाइनर्स हैं पहले उनको मैं ये कहूंगा कि प्लीज कम बैक टू द सीरियस फैशन क्योंकि बहुत हो गया हमने बहुत एक्सपेरिमेंटल। आई एग्री विद यू मेहदी, हां प्लीज, बहुत एक्सपेरिमेंटल बहुत चीजें हो गई बिकॉज हमें पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है और उसके लिए वी नीड टू प्रमोट फैशन इन अ वेरी सीरियस वे ताकि बाहर के लोग भी देखें कि पाकिस्तान में ये फैशन है, दिस इज द मेन फैशन है इन पाकिस्तान। सो प्लीज बी ओरिजिनल, कम बैक टू द रियल फैशन दैट इज मोर सीरियस, कम बैक टू द प्रैक्टिकल क्लोथ्स बिकॉज दैट्स इंपॉर्टेंट। एंड मैं यही चाहूंगा जो इस चीज को बिजनेस बनाया जाए ना कि सिर्फ एक हद तक महदूद कर दिया जाए, तो बिजनेस बनाने के लिए एवरीबडी हैज टू कम। अब आप लोगों की वजह से आप लोगों के लिए हम लोगों ने प्लेटफॉर्म तैयार कर दिए हुए हैं, हम लोगों ने शोज, फैशन वीक्स, हर चीज का ऑलरेडी वी आर हेयर टू सपोर्ट ऑल ऑफ यू। सो प्लीज़ कम एंड जॉइन अस और जितना पाकिस्तान को प्रमोट कर सकते हैं करें। एंड ब्राइड्स को मैं यही कहूँगा कि दोज हु आर रियली अफ्रेड मेहदी के पास आने में कि मेहदी इज़ वेरी वेरी एक्सपेंसिव इन दिस एंड दैट, तो टू अ सर्टेन लेवल क्योंकि आप जिस लेवल पे काम कर रहे होते हैं हमारा जो एक इंटरनल स्ट्रक्चर होता है हमें हर चीज़ को फीड करना होता है उसमें, तो वो करते करते जो प्राइसेज हैं वो थोड़ी सी बढ़ जाती हैं, थोड़ी सी बढ़ जाती हैं हाँ, लेकिन अगेन डोंट बी अफ्रेड। आप लोगों के लिए अब प्रेड स्टोर भी है जो मेहदी के ब्राइडल्स अफोर्ड नहीं कर सकते, जो मेरे फैंस इतने मेरे इंक्वायरीज आती हैं वो प्लीज़ यू कैन गो टू द स्टोर एंड गेट समथिंग टू वेयर ताकि एटलीस्ट आपके वार्डरोब में कोई ना कोई मेहदी चीज हो। ठीक है मेहदी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस संडे, आपने अपना एक फ्री दिन हमारे लिए निकाला, सुबह सुबह उठ के आए और इतना अच्छा खाना भी खाया। हाँ, खाना तो अच्छा था ना, खाना अच्छा था, स्पेशली आपके लिए हमने अपने हाथों से चाइनीज प्रिपेयर किया और कंपनी अपने हाथों से मंगवाया था हमने चाइनीज। जुनैद हां जी, बेबदर कंपनी पूछ, कंपनी कंपनी बादर, हमारी कंपनी कितनी अच्छी थी। हां साडी कंपनी कितनी अच्छी थी सर जी, बहुत अच्छी। थैंक यू सो मच, यू ऑल आर ग्रेट होस्ट, आप भी इट वाज प्लेजर सीइंग यू ऑल, आप बहुत अच्छा गाते हैं। बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया। थैंक यू अदन एंड कंवल एंड आमना, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हियर, इतना खूबसूरत आपने डिस्प्ले किया मेहदी के खूबसूरत आउटफिट्स को। ठीक है, और आप सबका शुक्रिया बहुत ज़्यादा फॉर ट्यूनिंग इन। अगले संडे आपसे फिर मुलाकात होगी क्योंकि संडे होता है फंडे और संडे को फन करना ज़रूरी है। सो टिल देन टेक केयर एंड खुदा हाफिज़।